बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज रात और सोमवार 20 सितंबर था हफ्ता 25 सितंबर के दौरान यानी आने वाले 5 से 6 रोज़ के दौरान मुल्क भर में शुरू होने वाली मानसून बारिशों के नए सिलसिले के हवाले से बड़ी अपडेट पेश खिदमत है। नाज़रीन, आपको अपडेट करता चलूँ कि मानसून बारिशों के इस सिलसिले को मगरबी हवाओं की मुकम्मल सपोर्ट भी हासिल होगी, जिसके बायस मुल्क के बाज़ इलाकों में शदीद तूफ़ानी आंधी, मूसलाधार बारिश, यालाबारी और आसमानी बिजली गिरने जैसे वाक़यात भी रूनमा हो सकते हैं। इसलिए शदीद मौसमी हालात के दौरान घरों में ही रहें। वेदर लवर्स, मौजूदा बारिशों का सिलसिला काफ़ी लंबा होगा, इसलिए मौसम और बारिशों के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन अपडेट के मुताबिक बारिशों का सिलसिला आज रात से सोमवार तक मुल्क के मज़ीद इलाकों में फैलेगा और इसकी शिद्दत में मज़ीद इजाफा मुतवक्की है, जबकि आने वाले 48 से 72 घंटों के दौरान बारिशों का सिलसिला मुल्क के ज़्यादातर इलाकों तक फैल जाएगा। आने वाले 5 से 6 दिनों के दौरान सोमवार ता हफ्ता मुल्क के जिन इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं आंधी के साथ बारिश की तवक्को है, तफसीलात कुछ इस तरह से हैं। तमाम इलाकों के नाम बताने से पहले नाजरीन आपको अपडेट करता चलूँ कि बारिशों के सिलसिले की सबसे ज़्यादा शिद्दत मंगल, बुध और जुमेरात के रोज़ होगी और फैलाव भी इन दिनों में सबसे ज़्यादा होगा। आने वाले 5 से 6 रोज़ के दौरान मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों पिशावर, टांक, डेरा इस्माइल खान, बनू, कोहाट, करक, चारसदा, नौशहरा, हरीपुर, सवाबी, एबटाबाद, करम, सवात, वज़ीरिस्तान और कोहस्तान समेत मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे वक्फे से गरज चमक और तेज़ हवाओं आंधी के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश और यालाबारी का इम्कान है। इन इलाकों में बारिश की कुल मिकदार 50 से 100 मिलीमीटर के आसपास हो सकती है। नाज़रीन, आने वाले 5 से 6 दिनों के दौरान सुबह पंजाब के भी ज़्यादातर इलाकों लाहौर, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मियांवाली, खिता पोठवार, अटक, झेलम, चकवाल, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, सरगोदा, फैसलाबाद, कसूर, शेखपुरा, झंग, चनियोट, टोबा टेक सिंह, लैया, भक्कर, मुल्तान, डेरा गाजी खान, बहावलपुर, भावलनगर, पाकपतन, साहिवाल, चीचा वतनी, रेनाला खुर्द, रहीम यार खान, सादकाबाद, चिश्तियाँ, हासलपुर, बूरेवाला, मेलसी, विहाड़ी, खुशाब, राजनपुर, खानेवाल समेत पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं आंधी के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर शदीद और मूसलाधार बारिश का इम्कान है। इस दौरान पंजाब के बाज़ शहरों में बारिश की कुल मिकदार 100 मिलीमीटर के आसपास या चंद एक इलाकों में इससे भी ज़्यादा हो सकती है। इंशाअल्लाह आने वाले 5 से 6 रोज़ के दौरान सुबह बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों योब, बारखान, डेरा बुगटी, डेरा मराजमाली, झलमक्सी, नसीराबाद, जाफराबाद, खुजदार, सिब्बी, कोहलू, ज़ियारत, कोयटा, लसबेला, ओस्ता मोहम्मद और मुल्हिका इलाकों में भी गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर यालाबारी का इम्कान है। इन इलाकों में बारिश की कुल मिकदार 50 मिलीमीटर के आसपास या चंद एक इलाकों में इससे ज़्यादा हो सकती है। आने वाले 5 से 6 दिनों के दौरान सुबह सिंध के ज़्यादातर इलाकों, कराची समेत सुबह सिंध के मुख्तलिफ इलाकों, थरपारकर, नगर पारकर, मिट्ठी, इस्लामकोट, उमरकोट, बदीन, ठट्ठा, सांगड़, नवाबशाह, मीरपुर खास, डाहली, छाछरो, छोर, मटियारी, सखर, लाड़काना, जैकबाबाद, शादातकोट, शादातपुर, दादू, जूही, खैरपुर, मीरज, थरी, मीरवा, पनुआ, कलघोटकी, रोहड़ी, हैदराबाद, जामशोरो, कोटरी और मुल्हिका इलाकों में भी गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश और यालाबारी का इम्कान है। इस दौरान कराची और मुल्हिका इलाकों में भी गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ 1 से 2 अच्छी बारिशें हो सकती हैं। सुबह सिंध में बारिश की कुल मिकदार 50 से 100 मिलीमीटर के आसपास रहने की तवक्को है। खुसूसन जनूब मशरकी सिंध के इलाकों में बारिश की मिकदार ज़्यादा होगी। वेदर लवर्स, आने वाला पूरा हफ्ता मुल्क भर में बारिशों, बादलों और ठंडी हवाओं के बायस गर्मी और हब्स की शिद्दत ख़त्म और मौसम इंशाअल्लाह इंतहाई खुशगवार हो जाने की तवक्को है।